एनिमल की आवाज को पहचानो और सही आंसर बताओ। ये किस जानवर की आवाज है? कैट, डॉग, एलिफेंट। सही जवाब डॉग। एनिमल की आवाज को पहचानो और सही आंसर बताओ। ये किस जानवर की आवाज है? कैट, डॉग, एलिफेंट। सही जवाब कैट। एनिमल की आवाज को पहचानो और सही आंसर बताओ। ये किस जानवर की आवाज है? कैट, डॉग, एलिफेंट। सही जवाब एलिफेंट।